सो गाइस आज हम बात करने वाले इसी के बारे में। आज हम बात करने वाले कि साउंड इफेक्ट क्या होता है, म्यूजिक कहाँ से ऐड करें। अगर आप फिल्मोरा यूज करते हो और आप म्यूजिक ढूंढ रहे हो, म्यूजिक कहाँ से ऐड करें, कोई भी वीडियो है उसमें म्यूजिक कहाँ से ऐड करें, अगर कोई वीडियो है उसमें से म्यूजिक हटाना है, म्यूजिक ऐड करना है, साउंड इफेक्ट क्या होता है, इसी साउंड इफेक्ट के बारे में आज हम बात करेंगे। क्योंकि बिना साउंड इफेक्ट की आपकी वीडियो है बिल्कुल और अगर साउंड इफेक्ट है तो ऐसी। तो आज हम सीखेंगे ऐड म्यूजिक कहाँ से करें, इफेक्ट कहाँ से लगाएं, साउंड इफेक्ट कहाँ से यूज करें, साउंड इफेक्ट होता क्या है। हर रोज़ की तरह आपको आ जाना है फिल्मोरा में, ठीक है। और फिल्मोरा में यहाँ तक आपको पता है कि यहाँ तक कैसे आना है, नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। फिल्मोरा जैसे आप ओपन करोगे ऐसा आपको देखने को मिलेगा। ड्राफ्ट में मैंने आपको बताया था कि जिन प्रोजेक्ट पे हम ऑलरेडी काम कर चुके हैं या काम कर रहे हैं वो ड्राफ्ट में आते हैं। मैं ये सारे प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ या कर चुका हूँ तो ये ड्राफ्ट होता है, इन्हें हम डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका मोबाइल हैंग होता है तो आप इन्हें डिलीट कर सकते हैं, लेकिन तब जब आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुका हो, आप रेंडर कर चुके हो, तब आप इसे डिलीट कर सकते हो। ओके, तो अभी हम फर्स्ट वाले प्रोजेक्ट पे ओके करते हैं, ठीक है। तो ये वाली हमारी जो वीडियो है ये आपने देखी होगी कि साउंड इफ़ेक्ट कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें मैंने इसी में एडिट की है, फिल्मोरा में ही ये वीडियो सब कुछ, मतलब बाहर मैंने कुछ एडिट नहीं किया है, फिल्मोरा में ही मैंने एडिट किया है। तो जो ये आप सुन लीजिए, यहाँ पे भी एक म्यूज़िक ऐड हुआ है। सो गाइस आज हम बात करने वाले ये है, यहाँ पे मैंने साउंड इफ़ेक्ट यूज़ किया है। ये जो यहाँ पे देखिए ये अल्ट्रा, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। और हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप एडिट करते हो आपको नहीं पता कि जूम कैसे होता है, क्योंकि बहुत पहले मेरे को ये प्रॉब्लम आई थी, मुझे बहुत लेट पता चला कि इसमें जूम होता है। जो ये हमारी नीचे क्लिप्स है, साउंड इफ़ेक्ट है नीचे और ऊपर वीडियोज़ है, इन्हें लेयर्स बोलते हैं। ओके, लेयर, ठीक है। तो ये जो लेयर होती है इन्हें हम जूम भी कर सकते हैं। जूम कैसे करेंगे, अपनी मोबाइल स्क्रीन पे दोनों फिंगर रखो और इनके ऊपर रिसाइज करो, यानी रिसाइज और छोटी साइज और बड़ी साइज में करके क्या फ़ायदा है मैं आपको बता देता हूँ। अगर हम इन्हें बिल्कुल बहुत छोटे एरिया में देखेंगे तो हम पूरे प्रोजेक्ट को बिल्कुल ईजिली देख सकते हैं। पूरे प्रोजेक्ट को हम कैसे देख सकते हैं ईजिली, ये इतना प्रोजेक्ट है बस 40 सेकेंड, ठीक है। अगर हमें इसको बड़ा करके देखना है, ठीक है, मतलब हम ऐसे में अगर हम एडिट सो गाइस करते हैं आज हम तो बात हम करने इसे वाले बारीकी से एडिट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो हमें इसे जूम कब करना होता है, जब हमें कोई चीज़ कट करनी होती है, सही जगह पे लगानी होती है। अब जैसे ये है साउंड, यहाँ पे मैंने साउंड दिया है ये वाला, तो ये तभी ऐड हो पाएगा सही से जब हम इसे जूम इन करेंगे। अगर हम यहाँ से इसे एडजस्ट करेंगे तो वो नहीं हो पाएगा। ये जो साउंड इफ़ेक्ट है, ये ब्लू कलर में आप देख रहे होंगे, ये सबसे जो ऊपर लेयर है ये वीडियो लेयर है, इसके नीचे होती है साउंड इफ़ेक्ट की लेयर, ठीक है। जहाँ पे हमें साउंड ऐड, अब मैं आपको बता देता हूँ साउंड ऐड कैसे करना है। आप कंफ्यूज मत होइए, बिल्कुल आपको बारीकी से सिखाएंगे। जैसे यहाँ पे कि साउंड ये मैंने चुटकी बजाई, इफेक्ट ये तो अगर मैं इसको जो ये स्नैप साउंड इफ़ेक्ट है इसको अगर डिलीट कर देता हूँ तो ऐसी है, बात करने वाले कि साउंड इफेक्ट क्या, बिल्कुल लाइटली वॉइस साउंड साउंड है इसका, ठीक है। इफेक्ट कि साउंड इफेक्ट क्या। देखो अभी मैंने ऐड किया है, अब साउंड इफ़ेक्ट ऐड कहाँ से करोगे, यहाँ पे आपको पता है कैसे आना है, म्यूज़िक पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन आते हैं, ऐड म्यूज़िक, इफ़ेक्ट, एक्सट्रैक्ट ऑडियो और रिकॉर्ड का। ये चारों क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। जो ऐड म्यूज़िक होता है वो होता है हमारे मोबाइल फ़ोन में जितने भी म्यूज़िक है हम उनको तो लगा ही सकते हैं अपनी वीडियो पे, लेकिन फिल्मोरा आपको ये उपलब्ध कराता है कि आप न्यू पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपके पास बदेरो साउंड इफ़ेक्ट है, म्यूज़िक है, साउंड इफ़ेक्ट नहीं है, ये म्यूज़िक बोल सकते हैं, ठीक है। व्लॉग के लिए हैप्पी, आई डोंट नो कि ये कॉपीराइट है या नहीं है, बट है, उसने आपको प्रोवाइड कर रखी है कि आप इन्हें यूज़ कीजिए। ट्रेंडिंग में भी वही है कि जो ट्रेंड में चल रहे हो फिल्मोरा के हिसाब से, ठीक है। फेवरेट तब आएगा जब हम इस पे ये जो हर्ट का है इस पे अगर हम टैप करते हैं तो ये हमारा फेवरेट में आ जाएगा, ठीक है। ये वाला है हर टैप करेंगे फेवरेट में आ जाएगा, तो आपको सीधा यहाँ पे सर्च नहीं करना पड़ेगा। जैसे आप स्क्रॉल करोगे इतने नीचे मेरे को कोई, मैंने सारे म्यूजिक सुने, मेरे को ये अच्छा लगा, ठीक है, कमिंग फ्रॉम रियलिटी, मैंने इस पर
हर्ट कर दिया, तो ये फेवरेट में आ जाएगा सीधा, कमिंग फ्रॉम रियलिटी। हमें इतना नीचे स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए उन्होंने हमें और इजी करने के लिए किस में दे दिया, फेवरेट में। ठीक है, उसके बाद माई म्यूज़िक में आओगे जैसे आप, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो है एक, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम वीडियो, तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे गैलरी में जितनी ऑडियो होंगी उसका एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। ठीक है, और वीडियो का मतलब हम म्यूज़िक निकाल सकते हैं, किसी भी वीडियो का म्यूज़िक निकाल सकते हैं हम, वो वीडियो नहीं आएगी, म्यूज़िक आएगा सिर्फ। ठीक है, उसके बाद है फ्रॉम डिवाइस, यानी कि हमारे फ़ोन में जितने भी गाने होंगे वो हम यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आती है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपने स्नैपट्यूब या कहीं से भी गाना डाउनलोड किया है, फिर आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आपको बहुत ही, मुझे नहीं लगता कि आपको मिलेगा। वो कब मिलेगा, जब आप स्कैन म्यूज़िक पे जाओगे। ठीक है, और यहाँ से आप चूज़ करोगे जिस भी फोल्डर में होगा वो, जैसे मेरे स्नैपट्यूब में होते हैं, तो मेरे को यहाँ पे जाके स्नैपट्यूब पे क्लिक करके और स्कैन कर देना है। जैसे ही मैं स्कैन करता हूँ, ठीक है, स्कैनिंग ये कम से कम 5 या 10 सेकेंड लेगा। 81 म्यूज़िक इसने स्कैन कर चुका है, तो जितने भी म्यूज़िक स्कैन होंगे वो सबसे नीचे आएगा, जो आपने सबसे लास्ट, हाँ ठीक है, जो सबने लास्ट आपने ऐड किया होगा। अब ये वाला क्लैप वो है, वो चुटकी वाला। ठीक है, जैसे मैंने चुटकी मारी, ये अभी आगे पीछे हो रहा है, देखो साउंड इफेक्ट क्या ये। तो इसे हमें मैच करना है। मैच कैसे करना है, देखो जैसे ये मैंने किया और यहाँ पे आप, यहाँ पे मैंने वो करना है। और मैं आपको बता देता हूँ, ये जो हमने साउंड इफ़ेक्ट यूज़ किया है, इसमें आप देखोगे यहाँ पे वेव फ्रेम है, ये देखो, यानी कि यहीं पे सिर्फ वॉइस। अगर मैं यहाँ से इसे आगे का कट कर दूँ और इसको यहाँ से राइट का कट कर दूँ, सॉरी, इसको यहाँ से मैं कर दूँ राइट का कट, तो इतना सा बचा है हमारे पास। अभी हम इसे और कट कर सकते हैं बट वो नहीं होगा, तो इतने कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये वेव फ्रेम है ना, यानी कि यहीं पे साउंड है। ठीक है, और ये बिल्कुल ब्लैंक है, यहाँ पे साउंड नहीं है। 2% है, लेकिन यहीं पे 100% है, 98% यहीं पे साउंड है। इसको हमें मैच कराना है जहाँ पे हमें साउंड लगाना है, मेन यही होता है। कई बंदे क्या करते हैं, इतना ब्लैंक होता है वो यहाँ पे लगा देते हैं, मैच नहीं करेगा। क्यों, क्योंकि ये वेव फ्रेम है सर, यहाँ पे ये करना पड़ेगा हमें ऐड, समझ रहे हो। ये हमें नहीं चाहिए, इसका कोई काम नहीं है। हमें मेन काम है इसका, जहाँ से साउंड इफ़ेक्ट स्टार्ट है। अब मैंने ये देखना है कि मैंने चुटकी कहाँ पे बजाई, ये मैंने चुटकी यहाँ पे बजाई। ठीक है, ये जूम इन करके पता चलेगा कि बारीकी से हम इस पे काम कर सकते हैं। ये एक एक फ्रेम हम यूज़ कर सकते हैं। ये अब जूम आउट करके हम देख सकते हैं। ठीक है, साउंड इफेक्ट क्या, ये अभी आगे पीछे हो रखा है साउंड, ये क्योंकि ये पीछे है, इसे मैं और एडजस्ट करना होगा। साउंड इफेक्ट ये थोड़ा सा और पीछे भी, ये और ये। आप ये जो इसमें लाइन है ना, इस लाइन का आप बहुत यूज़ कर सकते हो। जैसे आपको यहाँ पे जैसे 2 फ्रेम चलना है, तो इस लाइन पे इसको ले आओ, अपने आप वहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। ये साउंड इफेक्ट आई थिंक अभी सेट हुआ करने वाले की साउंड इफेक्ट क्या होता है, थोड़ा सा आगे पीछे हो रखा है साउंड, ये आई थिंक यहाँ पे आएगा। बात करने वाले की साउंड इफेक्ट क्या होता है, परफेक्ट। बात करने वाले की साउंड इफेक्ट क्या होता है, यानी कि मैं अगर चुटकी बजा रहा हूँ तो उसका अच्छा साउंड सुनाई दे, तो आप गूगल से सर्च कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कि साउंड इफेक्ट क्या होता है, म्यूजिक कहाँ से ऐड करें। अगर आप फिल्मों यूज करते हो और आप म्यूजिक ढूंढ रहे हो, म्यूजिक कहाँ से ऐड करें, कोई भी वीडियो है उसमें म्यूजिक कहाँ से ऐड करें, अगर कोई वीडियो है उसमें से म्यूजिक हटाना है, म्यूजिक ऐड करना है। अब जैसे मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, मैंने यहाँ पे मैंने साउंड यूज़ किया था, देखो ये आपकी वीडियो है बिल्कुल, ये वाला, तो ये नीचे साउंड है। ठीक है, अगर मैं इसे डिलीट कर देता हूँ तो ऐसी है, जो है बिल्कुल, बिकॉज मैंने यहाँ पे स्लो मो किया है। और हाँ, अगर आपने कट कर दिया, शॉर्टकट वे है, या इस एरो पे क्लिक कीजिए, वापस आ जाएगा, जो है बिल्कुल। ओके गाइस, सो आई थिंक आपको पता चल गया होगा कि साउंड इफेक्ट होता क्या है और कैसे इसे इस्तेमाल करना है।
इस्तेमाल आपको पता चल जाएगा कहाँ पे कौन सा साउंड यूज़ करना है। ये तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको किस वीडियो में कहाँ पे कौन सा साउंड यूज़ करना है, कौन सा म्यूज़िक यूज़ करना है। म्यूज़िक ऐड करना आपको पता चल गया कहाँ से म्यूज़िक ऐड करना है, प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, नहीं करना है क्लिक, क्योंकि क्लिक करना है कहाँ पे, म्यूज़िक नीचे ऑप्शन है ना म्यूज़िक का, म्यूज़िक ट्रिम है। म्यूज़िक ट्रिम के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है। म्यूज़िक पे क्लिक करना है, ऐड म्यूज़िक करना है, ठीक है। और ऐड म्यूज़िक से हम माई म्यूज़िक में जाएंगे, माई म्यूज़िक से फ्रॉम डिवाइस में जाएंगे और यहाँ से कर देंगे, ओके। उसके बाद इफ़ेक्ट क्या होता है गाइस, इफ़ेक्ट वही होता है इफ़ेक्ट। ये देखो रूस्टर फनी, ठीक है। ये काफ़ी सारे इफ़ेक्ट हमें फिल्मोरा ने प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे ऑड है, वॉर में, स्टॉर्म है, वर्क है, मूवीज़ है। मूवीज़ के मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ये है, ये सिनेमैटिक ट्रेलर जैसा है कुछ, पुलिस सायरन है, काफ़ी सारे इफ़ेक्ट हैं। और आई थिंक ये, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो आराम से अपनी वीडियोस पे जहाँ पे आपको अगर नीड है तो, ठीक है। और मैं आपको वूस का साउंड है, जैसे जुप जुप ऐसे कुछ है, क्योंकि वूस ऐसे यूज़ होता है तो गाइस आज हम बात करने वाले ये, ठीक है। उसके बाद एक्सट्रैक्ट ऑडियो है। एक्सट्रैक्ट ऑडियो यानी कि किसी भी वीडियो को, मैंने आपको बताया था कि सिर्फ अगर आपको ऑडियो चाहिए, वीडियो नहीं चाहिए, कि हाँ कभी होता है कि मेरे को ये म्यूज़िक अच्छा लग रहा है, इसकी वीडियो नहीं चाहिए, मेरे को ऑडियो चाहिए, तो वहाँ से आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, किसी भी वीडियो का ऑडियो यूज़ कर सकते हो आप। और रिकॉर्ड, अगर मेरे को यहीं पे रिकॉर्ड करना है, वॉइस ओवर देना है, जैसे कि मान लो मेरा ये है, मैंने यहाँ पे बोल नहीं पाया हूँ कुछ, इसके ऊपर मैंने को बोलना है, तो मैं रिकॉर्ड पे क्लिक करूँगा सिंपली, और इसे मैं अलाउ कर दूँगा, और यहाँ पे मैं कुछ भी बोल सकता हूँ गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने रिकॉर्ड किया उसकी साउंड चले गया था, तो मैंने ऊपर से रिकॉर्ड किया है, ओके। ये भी हम और ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। अगर आपको फिल्मोरा अच्छे से सीखना है या फिर आपको एडिटिंग में कुछ अलग सीखना है, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सब्सक्राइब तो कर ही दोगे। थैंक यू सो मच।